हेलो फ्रेंड्स, श्रेय फैशन में आपका स्वागत है। आज हम आपको उषा जेनोमी एल्यूर सिलाई मशीन के केयरिंग टिप्स बताएंगे। कोई भी मशीन हो उसकी केयर करना जरूरी होता है ताकि वह सही से काम करती रहे। सबसे पहले हम हुक रेस यूनिट को डिसमेंटल करेंगे और इसमें ऑयलिंग करेंगे। इसके लिए नीडल को हाईएस्ट ऊपर करेंगे और हुक कवर को खोलेंगे। ये हुक कवर है। लेज को अनलेज करेंगे। ये लेज अनलेज हो गया और इसको हम बाहर निकाल देंगे। रिंग होल्डर को खोलेंगे और ये हुक को भी निकाल देंगे बाहर। अब हमें इसकी क्लीनिंग कर लेंगे। क्लीनिंग करने के लिए या तो आप सॉफ्ट ब्रश ले सकते हो या कोई सूती कपड़ा ले सकते हो। उससे आप इन सबकी पार्ट्स की क्लीनिंग कर लें अच्छे से पोंछ के। अब हम ये हुक रेस है, इस पे 1-2 बूंद ऑयल की डाल देंगे। एक बार हम इधर इस तरह से घुमा लेंगे और 1 बूंद हम इधर भी डाल देंगे। और अगर एक्स्ट्रा ऑयल हो गया तो आप कपड़े से इसको साफ भी कर सकते हो इस तरह से। अब हम सारे पार्ट्स एक एक करके वापस लगा देंगे इसके अंदर। सबसे पहले हम हुक लगा देंगे इसमें। अब ये रिंग है, इसको हम लगाएंगे। यहाँ एक पिन दिया हुआ है ये, और यहाँ एक नोच है, इसको हम मिला देंगे तो ये एक रस्सी से लग जाएगा इस तरह से। ये लग गया। अब हम रिंग होल्डर को लगा देंगे। अब हम बॉबिन केस लगाएंगे। हुक रेस यूनिट कवर लगाएंगे और ये एक्सटेंशन टेबल लगा देंगे। अब हम फीड डॉग की क्लीनिंग करेंगे। इसके लिए हम सबसे पहले पावर सप्लाई ऑफ कर देंगे जो हमने कर दी है, और इसका प्लग भी हम निकाल देंगे। मशीन की निडल में प्रेशर फुट हम हटा देंगे। प्रेशर फुट हटाने के लिए फुट लिफ्टर ऊपर करेंगे और लेवर को प्रेस करेंगे। ये फुट बाहर आ गया। अब हम इसकी निडल खोल देंगे। स्क्रू ड्राइवर से हम इसको घुमाएंगे। निडल प्लेट हटाने के लिए हम ये 2 स्क्रू दिए हुए प्लेट पे जो खोल देंगे। यहाँ पर डस्ट और कपड़े के बारीक बारीक धागे लगे हुए हैं। क्लीनिंग करेंगे इसकी। हुक रेस यूनिट की क्लीनिंग हमने कर दी है, इसलिए हम पहले इसके नीचे यहाँ पेपर रख देंगे ताकि वो डस्ट फिर से वापस हुक रेस यूनिट में नहीं जाए। हम इसको लगा देंगे। स्क्रू लगा देंगे। अब हम निडल लगाएंगे। निडल लगाते समय ध्यान रहे कि निडल का फ्लैट पोर्शन अंदर की तरफ होना चाहिए और ये राउंड पोर्शन जो हाफ राउंड पोर्शन दे रखा वो हमारी तरफ होना चाहिए, बाहर की तरफ। निडल मैक्सिमम ऊपर की तरफ होनी चाहिए।
अब हम प्रेशर फुट लगा देंगे। अब हम प्लग लगा देंगे और मशीन की पावर सप्लाई भी ऑन कर लेंगे। अब हम मशीन में धागा डालकर रफ कपड़े पे स्टिचिंग करेंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल उस कपड़े पे आ जाएगा और स्टिचिंग भी चेक हो जाएगी। धागा डालते समय सुई मैक्सिमम ऊपर की तरफ रखें। क्लीनिंग करने से मशीन आवाज कम करती है और स्टिचिंग भी स्मूथली होती है। अगर आप ज्यादा स्टिचिंग करते हैं तो महीने में एक बार क्लीनिंग एंड ऑयलिंग जरूर कर ले ताकि ये मशीन अच्छे से चले। फ्रेंड्स, आप मेरे वीडियो को जरूर लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। थैंक्स।